ਗਿਆਨੀ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਮਸਕੀਨ ਜੀ ਦੀ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਕਥਾ ਕਥਾ ਦਾ ਟਾਈਟਲ ਹੈ ਕਿ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁੰਡਲੀ ਸ਼ਕਤੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਗਦੀ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੁੰਡਲੀ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਹੋਏਗੀ। ਆਪਾਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਣਨੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਕੁਛ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਹਾਂ। ਦੋਸਤੋ ਗਤ ਪਰਮਾਨੰਦ ਗੁਰੂ ਮੁਖ ਮਚਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਭੱਟਾਂ ਦੀ ਇਹ ਮਹਾਨ ਰਚਨਾ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁੰਡਲਨੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਗੁਰਮਤ ਅਨੁਸਾਰ ਕੁੰਡਲਨੀ ਕੀ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਦਾ ਜਾਗਣਾ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਵਿਸਥਾਰ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਸਤੁਤ ਹੈ। ਕੁੰਡਲਨੀ ਇੱਕ ਐਸੀ ਸ਼ਕਤੀ, ਪਰਮ ਸ਼ਕਤੀ ਜਿਹਨੂੰ ਜੀਵਨ ਸ਼ਕਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਚੇਤਨ ਸ਼ਕਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਦੇਵ ਸ਼ਕਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਨਾਭੀ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਕੁੰਡਲ ਮਾਰ ਕੇ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਸ਼ਕਤੀ ਦਾ ਨਾਂ ਕੁੰਡਲਨੀ ਪੈ ਗਿਆ। ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਸੱਪਣੀ ਕੁੰਡਲ ਮਾਰ ਕੇ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਹੋਵੇ। ਇਸ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਸੱਪਣੀ ਨੂੰ ਜਗਾਉਣ ਲਈ ਅਕਸਰ ਸਪੇਰੇ ਬੀਨ ਵਜਾਉਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਬੀਨ ਦੀ ਧੁਨ 'ਤੇ ਮਸਤ ਹੋ ਕੇ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਸੱਪਣੀ ਜਾਗਦੀ ਹੈ, ਉੱਠਦੀ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਸਿਰ ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ। ਜੀਵਨ ਸ਼ਕਤੀ ਦਾ ਮੂੰਹ ਵੀ ਥੱਲੇ ਹੈ, ਸੱਪਣੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁੰਡਲ ਮਾਰ ਕੇ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਸ਼ਕਤੀ ਨਾਭੀ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਜਪ ਤਪ ਕੀਰਤਨ ਸਾਧਨਾ ਦੁਆਰਾ ਜਦ ਇਹ ਕੁੰਡਲਨੀ ਜਾਗਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅੱਗੇ 6 ਚੱਕਰਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਰੋਕ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਵਿੰਨ ਕੇ ਇਹ ਸ਼ਕਤੀ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ ਆਗਿਆ ਚੱਕਰ ਤੱਕ, ਪਰਮਾਨੰਦ ਤੱਕ, ਪਰਮ ਰਸ ਤੱਕ, ਪਰਮ ਨਿਧਾਨ ਤੱਕ। ਇਹ ਸ਼ਕਤੀ ਉੱਪਰ ਉੱਠੇ ਬਣਦੀ ਹੈ ਰਾਮ ਰਸ, ਨਾਮ ਰਸ ਔਰ ਇਹ ਸ਼ਕਤੀ ਥੱਲੇ ਜਾਏ ਇਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਕਾਮ ਰਸ ਹੈ। ਜੀਵਨ ਦਾ ਪ੍ਰਵਾਹ ਥੱਲੇ ਦਾ ਵੇਗ ਕਾਮ ਰਸ ਹੈ, ਜੀਵਨ ਦੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਦਾ ਉੱਪਰ ਦਾ ਵੇਗ ਨਾਮ ਰਸ ਹੈ, ਰਾਮ ਰਸ ਹੈ। ਸ਼ਕਤੀ ਇਹ ਜਾਗੇ ਕਿਵੇਂ? ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਚਿੰਤਨ, ਗੁਰਮੰਤਰ ਦਾ ਜਾਪ, ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਦਾ ਜਾਪ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਪਾਠ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਸ਼ਕਤੀ ਜਾਗਦੀ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪ੍ਰਥਮ ਨਾਭੀ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜਾ ਚੱਕਰ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਮੂਲਾਧਾਰ, ਮੂਲਾਧਾਰ। ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੱਕਰ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਵਦਿਸ਼ਟਾਨ, ਸਵਦਿਸ਼ਟਾਨ। ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਫਿਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੱਕਰ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਣੀਪੁਰ, ਮਣੀਪੁਰ। ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਦੁਨੀਆ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਆਹਤ ਅਨਾਹਤ ਚੱਕਰ, ਆਹਤ ਅਨਾਹਤ ਚੱਕਰ। ਔਰ ਜਦ ਇਹ ਸ਼ਕਤੀ ਕੰਠ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ ਔਰ ਇੱਥੇ ਪੈ ਚੱਕਰ ਨੂੰ ਵਿੰਨ ਕੇ ਅੱਗੇ ਲੰਘਦੀ ਹੈ ਉਸ ਚੱਕਰ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਵਿਸ਼ੁੱਧ, ਵਿਸ਼ੁੱਧ। ਸਭ ਤੋਂ ਅਖੀਰਲਾ ਚੱਕਰ ਹੈ ਆਗਿਆ ਚੱਕਰ, ਆਗਿਆ ਚੱਕਰ। ਇੰਜ ਕਹਿ ਲਓ ਅਧਿਆਤਮਕ ਮੰਡਲ ਦੇ ਇਹ ਪੜਾਅ ਨੇ ਜਿੱਥੋਂ ਲੰਘ ਕੇ ਜੀਵਨ ਸ਼ਕਤੀ ਨੂੰ ਉੱਪਰ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਪਰਮ ਧਾਮ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਪਰਮ ਆਨੰਦ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਮਨੁੱਖ ਇੱਕ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ, ਜੀਵਨ ਇੱਕ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ ਔਰ ਸ਼ਕਤੀ ਰਸ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਕਰ ਸਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਸਦੇ ਅੰਦਰ ਤੀਬਰ ਇੱਛਾ ਹੈ। ਰਸ ਥੱਲੇ ਵੀ ਹੈ, ਰਸ ਉੱਪਰ ਵੀ ਹੈ, ਰਸ ਲੋਕ ਦਾ ਵੀ ਹੈ, ਰਸ ਪਰਲੋਕ ਦਾ ਵੀ ਹੈ, ਰਸ ਸਰੀਰ ਦਾ ਵੀ ਹੈ, ਰਸ ਆਤਮਾ ਦਾ ਵੀ ਹੈ, ਰਸ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਵੀ ਹੈ, ਰਸ ਨਿਰੰਕਾਰ ਦਾ ਵੀ ਹੈ, ਰਸ ਥੱਲੇ ਦਾ ਵੀ ਹੈ, ਰਸ ਉੱਪਰ ਦਾ ਵੀ ਹੈ। ਪਾਣੀ ਦਾ ਵੇਗ ਥੱਲੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਜਾਂਦਾ, ਜੀਵਨ ਸ਼ਕਤੀ ਵੀ ਥੱਲੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਦੇਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੂੰ ਕ੍ਰੋਧੀ ਬਣ ਜਾ, ਲੋਭੀ ਬਣ ਜਾ, ਕਾਮੀ ਬਣ ਜਾ,
बेईमान बन जा, झूठा बन जा, ये अपने आप बन जाता है। सतवादी बनना है, संतोखी बनना है, दयालु बनना है, खिमावान बनना है, शीलवान बनना है, तो फिर उद्दम उपराले ते वसीलियां दी लोड़ है। जिवें पानी उपर उठे तो बिना प्रेशर दे उपर नहीं जा सकता, हू बहु जीवन शक्ति नू भी कोई दबाव चाहिदा पिछे जिस दे आसरे ते ए उपर उठ सके। ओ दबाव ओ प्रेशर है केवल जप। जप जप करदे आं ए शक्ति उठदी है। जबान तो जप दी धुनी कन्ना दे राही जद अंदर प्रवेश कर दी है तां फिर सुत्ती हुई जीवन शक्ति जाग दी है। इसनु सतगुरु जी कहंदे ने सिमर सिमर गुर सतगुर अपना सोया मन जागाई। अनंत काल तो अनंत जन्मा दे सड़ी जीवन शक्ति सुत्ती ही रही है। सही। और जीवन अक्सर मनुख सौ के ही बतीत कर देंदा है, जागत सोया जन्म गवाया। ये शक्ति जागे उपराले ने सतसंग ते जप, और जैसे शक्ति उपर उठती है मूलाधार चक्र नू विन के उपर उठती है तो मनुख दी काम वासना समाप्त हो जाती है। पहला चक्कर मनुख दे काम रस दे कोई रुचि नहीं रहिंदी। सही सही। क्योंकि काम दा थल मूलाधार तो थले है, मूलाधार ते शक्ति मूलाधार तो उपर उठी। और उपर उठदे आ ए वासना खत्म हुई, प्रार्थना दा जगत शुरू होया, वासना दा जगत खत्म होया। लेकिन सिर्फ वासना ही मिटी है, सिर्फ काम रस दे च ही रुचियां घटियां ने। अजे परम निधान परम आनंद की प्राप्ति नहीं हुई। जिन्हां दी जीवन शक्ति मूलाधार तो भी उपर नहीं उठती, देखण दे चाया भावें उन्हां दी उम्र 80-90 साल दी ही क्यों ना हो जाए, काम वासना उन्हां दी समाप्त नहीं होंदी। ये वासना उन्हां दे अंदर बनी रहिंदी है। पुंडर केस कुसम ते धौले सपल पताल की बाणी लोचन सरमे बुद्ध बल नाठी ता काम पावस माधानी। भगत लोचन जी महाराज दा कथन, केस चिट्टे हो गए, चेहरे ते झुरियां पै गई, बचन शुद्ध नहीं निकले दे और अखां दे च दीद नहीं रही, कमजोरी ने चारों पासे शरीर नूं निढाल कीता है, लेकिन काम वासना दी मधानी इस टुट्टी हुई मटकी दे च भी चल रही है। पावे मधानी दे च कुछ नहीं रही, चाटी नहीं रही, दही नहीं है, कुछ भी नहीं है, पर इस टुट्टी हुई खुश्क मटकी दे अंदर भी काम दी मधानी बकायदा चल रही है। ता काम पावस माधानी। जैसे जैसे मनुख जप करता है ये शक्ति उपर उठती है और मूलाधार नो विन के उपर उठती है, काम वासना समाप्त। इको एक तरीका है इस वासना तो बचन दा, इस वासना तो उपर उठन दा, वो है जप। जप ये शक्ति थले जावे तो संसार दा जन्म होंदा है, दुनियादारी। ये शक्ति उपर उठे तो निरंकार दी दुनिया दे जन्म होंदा है। ये शक्ति थले जाए किसी शरीर नू जन्म देंदी है, ये शक्ति उपर जाए परमात्मा नू जन्म देंदी है। ये शक्ति थले जाए रेत दे च रेत दी ढेरी हो जांदी है, ये शक्ति उपर उठे हीरा हो जांदी है, मोती हो जांदी है, रतन लाल जवाहर बन जांदी है। तो ये पहचान है कि साधना करन वाले दी ये जिहड़ी शक्ति है ये मूलाधार नू विन के उपर उठ गई है, उदी काम वासना समाप्त हो गई। उदे च रूप दी खिच नहीं रही, रूपे कामे दोस्ती भुखे सादे गंड, हुण रूप नू वेख के ओ अरूप दे दर्शन करेगा। सतगुरु कहिंदे रूपवंत होए नाही मोहे, प्रभ की जोत सगल घट सोए। हुण जगत दी तमाम सुंदरता परमात्मा दी सुंदरता दा बोध करा रही है। हुण परम रूप दे च परम अरूप दे दर्शन हो रहे हैं।
हुण आकार विच निराकार दी झलक मिल रही है। इस वास्ते वासना समाप्त, वासना दा जगत खत्म, प्रार्थना दा जगत शुरू होया। प्रार्थना शुरू उदों आउंदी है जद शक्ति मूलाधार नूं विन के उपर उठदी है। इस तों पहले ते वासना दा जगत है। अगर बंदा जप भी कर रहा है, तप भी कर रहा है, धार्मिक मंदिरां विच बैठ के साधना भी कर रहा है, जेकर उसकी शक्ति मूलाधार तों उपर नहीं उठी तां उसका यह भजन, उसका यह धर्म वह भी वासना, प्रार्थना नहीं है, सब कुछ वासना। इस वास्ते अक्सर देखण नूं मिलता है कि धर्म मंदिरां विच बैठे साधक संसार की ही मनोकामना कर रहे हैं, ते कामना विच जीण वाला मनुख ते ही कामी है। तुम कहियत हो जगत गुरु स्वामी, हम कहियत कल युग के कामी। भगत रविदास ने गल बिल्कुल स्पष्ट कर दी है कि मौजूदा दौर विच मनुख दियां कामनावां बहुत वधियां, बहुत वधियां, और मनुख अति कामी हो गया, अति कामी हो गया। कामना संसार दी आउंदी है, बिल्कुल सही कहा, वासना संसार दी आउंदी है, प्रार्थना करतार दी आउंदी है। प्रार्थना दे नाल संसार नहीं मिलता, वासना दे नाल निरंकार नहीं मिलता। वासना संसार नाल जोड़दी है, प्रार्थना करतार नाल जोड़दी है। तो जैसे जप करदिआं शक्ति मूलाधार नूं विन के उपर उठी, प्रार्थना दा जगत शुरू होया, प्रार्थना मेहनत, वासना दा जगत समाप्त होया। लेकिन अजे परम निधि, परम खजाना, परम आनंद दे द्वार नहीं खुले। जप जा रही है, तप जा रही है, साधना जा रही है, शक्ति सहजे सहजे उपर उठ रही है। दूसरा चक्र है सवदिष्टान, सवदिष्टान जो मूलाधार तो उपर है। साधना करदे करदे, जप करदे करदे, अभ्यासी दी सुरत जीवन शक्ति ध्यान दे आसरे ते जैसे उपर उठती है, ओ फिर सवदिष्टान चक्र नूं विन के उपर उठती है। सवदिष्टान चक्र विनिया गया है, पहचान की होवेगी। इस मनुख दे अंदर मौत दा भय नहीं होवेगा, मौत दा डर नहीं आएगा, ये मरण दे भय तो उच्चा उठ गया। मौत दा भय सामने रख के इस तरह दे पुरुष नूं डराया नहीं जा सकता जिसकी शक्ति सवदिष्टान तो उपर उठ गई है। दरअसल डर विच जीण वाला मनुख इस गल दा सबूत मुहैया कर रहा है कि सवदिष्टान तो थले जी रहा है। भगत कबीर कहिंदे ने, कहत कबीर राम गुण गाओ, आप न डरो न अवर डरा। मैं उस दुनिया विच पहुंच गया जिथे ना मैं किसी तो डरदा, ना ही किसी नूं डरांदा। अक्सर उही मनुख दूजियां नूं डरांदा है जिहड़ा किसी तो डरदा है, क्योंकि भयभीत होया मनुख ही अगले नूं भयभीत करदा है। गुरु तेग बहादुर साहब जी महाराज भी परम ज्ञानी दे लक्षण यही दसदे ने, भय काहू को देत ने, नै भय मानत आन, कहो नानक सुन रे मना, ज्ञानी ताहें बखान। वास्तविक परम ज्ञानी, ब्रह्म ज्ञानी ओही है जो भय दी दुनिया तो उच्चा उठ गया है, ना डरांदा है, ना डरदा है। सवदिष्टान चक्र नूं विन के जैसे शक्ति उपर उठदी है, भय दी दुनिया खत्म, निर्भय दी दुनिया शुरू हुई। दूसरे चक्कर ते मौत दा डर खत्म हो गया। निर्भय केवल परिपूर्ण परमात्मा है। साहिबां दी बाणी दा फरमान, डर पे धरत आकाश निखतरा, सिर ऊपर गगन करार। पौण पाणी बैसंतर डर पे इंद्र विचारा। एका निर्भव बात सुनी, सो सुखिया सो सदा सुहेला, जो गुरमुल गाए गुनी। सतगुरु दा ते इत्थे तक फरमान है कि सूक्ष्म रूप दे च ग्रह निछत्र सूरज चंद तारे सब डरे हुए ने, पै दे च ने, डर दे च ने, मर्यादा दे च ने। तमाम जीव पशु पंखी मनुख डर दे च ने। ये ठीक है कि डर मर्यादा दे च रखण वास्ते चाहिदा है, लेकिन हर वक्त मनुख डरिया होया अपना मानसिक संतुलन गवा बैठता है। किधरे मैं बीमार ना हो जावां, किधरे मैं मर ना जावां, किधरे मेरा कमाया हुआ धन नाश ना हो जाए, बनी बनाई प्रतिष्ठा मेरी खत्म ना हो जाए, किधरे मेरा रुतबा कोई खो ना लवे, किधरे
जंग देच या मुकदमे देच मैं हार ना जावा ए भय मनुख नू बने आ रहिंदा है। सब दिष्टान चक्र नू विन के जैसे जीवन चेतना जीवन शक्ति उपर उठ दी है ए भय दी दुनिया खत्म हो गई, निर्भय दी दुनिया आरंभ होई और परिपूर्ण परमात्मा चूंकि निर्मल है हुण उसदा ही भय शुरू होया। भाव उदी गल मनन दा अंदर चाव पैदा होया, इसे नू सतगुरु कहिंदे निर्मल भाव पाया हर गुण गाया हर वेखे राम हदूरे। परमात्मा आप निर्मल है, उदा भय भी निर्मल है। जगत मैला है, जगत दा भय भी मैला है। जगत दा भय जिस दे अंदर है वह निर्मल नहीं हो सकेगा, ते परमात्मा दा भय जिस दे अंदर है वह मैला कदी नहीं हो सकेगा, सदीव निर्मल होवेगा। बाबे फरीद दे सलोकां दे साहिब गुरु अमरदास जी महाराज दा एक परम पावन सलोक है, भय पईए तन खीण होए, लोभ रत विच्चों जाए, ज्यों बै संतर धात सुध होए, त्यों हर का भव दुरमत मैल गवाए। जिस तरह अगन सोने दी तमाम खोट नू कढ देंदी है, रब्बी निर्मल भय मनुख दे तमाम विकारां नू शांत कर देंदा है, मनुख दे तमाम पतत संस्कारां नू खत्म कर देंदा है। तो सब दिष्टान चक्र नू विन के जैसे जीवन चेतना उपर उठी, मौत दा भय खत्म हो गया, किसे प्रकार दे भय दा जड़ा बोझ सी उह सिर तो लह गया, निर्भय दुनिया आरंभ होई, सिर दे सारे बोझ उतर गए। जप जारी है, तप जारी है, साधक दी साधना बकायदा जारी है, राही है ए मंजिल दा चल रहे है, चल रहे है। टिकाणा की है आ गया चक्र नू विन के अगे जाना, किथे परम आनंद तक, परम शांति तक, परम निधान तक, परम पुरख तक, जिसनू कह परमात्मा ईश्वर अकाल पुरख, उत्थे तक पहुंचना है। और उसका सरूर उसकी मस्ती उसका अनुभव मनुख नू उदों ही आउंदा है जद आ गया चक्र नू विन के ये पहुंचता है और ये चक्र मस्तक देच है। इतनी गलती स्पष्ट हो गई कि सुरत उच्ची करनी पेगी, ध्यान दे आसरे ते शक्ति नू उपर लै जाना होवेगा। अक्सर देखण दे च आया कि प्रेशर दा मारिया होया फुहारे दा पानी उपर ते उठदा है, पर धरती दी खिच दा मारिया होया फिर थल्ले, फिर थल्ले, फिर थल्ले। चंगी संगत धर्म ग्रंथां दे पाठ पठन दे नाल जीवन शक्ति उपर ते उठदी है, पर फिर संसार दे खिच दी मारी होई थल्ले थल्ले थल्ले। किधरे धन खिंच लैंदा है, किधरे रूप खिंच लैंदा है, किधरे प्रभुता खिंच लैंदी है, किधरे संसार दा कोई होर साजो समान खिंच लैंदा है। इस तरीके दे नाल ये दो पासे दी कशिश है, परमात्मा दी अपनी खिंच, संसार दी अपनी खिंच। किधरे बगौर मुताला करके तमाम ब्रह्मंड दे उत्ते निगाह मारीए तां सब कुछ एक दूजे दी कशिश ते खड़ा है। सूरज चंद तारे ग्रह नक्षत्र सब एक दूजे की कशिश से खड़े, ना थले कोई थंबी है, ना उपर किसी रस्सिया के नाल लटके हुए ने, सब एक दूजे की कशिश से खड़े ने। कदी परिवार का इकट्ठ देखिए तां भी एक दूजे की कशिश से खड़े ने, पति दे अंदर पत्नी की कशिश, पत्नी दे अंदर पति की खिच, पुत्रां दे अंदर मां बाप की खिच, मां बाप दे अंदर पुत्रां दी ममता, भैण भरा आपसी ममता करके जुड़े रहिंदे ने, कशिश करके ये संबंध जुड़िया रहिंदा है। देखण दे चाया कोई ग्रह नक्षत्र स्यारा सितारा जद कशिश दे दायरे तो बाहर निकलदा है, टुट जांदा है, खत्म हो जांदा है, उहदी होंद ही मिट जांदी है। जद भी किसी मनुख दे अंदर कशिश नहीं रहिंदी, परिवार की खिच नहीं रहिंदी, टुट जांदा है पत्नी तो, टुट जांदे ने इस्त्रियां अक्सर पति तो, टुट जाते हैं बच्चे मां बाप तो, और अलग हो जाते हैं मां बाप बच्चों तो, टुट जाते हैं रिश्ते भैन भरावां दे, भरा भरावां दे और मित्रां दे। ये सारा संसार एक दूजे की कशिश से खड़ा है, ये सारा जगत एक दूजे की खिच से खड़ा है। तो एक खिच संसार की है,
एक खिच कर उतार दिए। जिस दिन बंदे दी जीवन शक्ति, जिस दिन बंदे दी सुरत, जिस दिन बंदे दा ध्यान परमात्मा दी कशिश दे दायरे विच आउंदा है, फिर थल्ले आवना बहुत औखा है। उसे नूं कहिंदे दी सुरत इतनी उपर चढ़ गई है, ये थल्ले नहीं आउंदा, ये थल्ले नहीं आ सकेगा। जैसे कहिंदे ने कि गालबन जमीन दी कशिश दा दायरा कोई 400 मील तक है। 400 मील इस तो उपर जिहड़ी वस्तु चली गई उन्हों जमीन नहीं खिंच सकेगी, क्योंकि जमीन की कशिश के दायरे तो ही यह वस्तु अगे चली गई। हू बहु संसार की कशिश एक सीमा तक है, धन की कशिश एक सीमा तक है, रूप रंग ते पदार्थां की कशिश एक सीमा तक है। जद कदी कोई मनुख साधना करके जप तप करके इस सीमा तो अगे लंघ जाता है, फिर पदार्थ की धन की रूप की कोई अहमियत ही नहीं रहती कि इस मनुख नूं खिच के थल्ले गिरा सके। हाय हाय, सुरत उपर उठ गई, ज्ञानी जी शक्ति उपर चली गई। ज्ञानी जी सलूट। तो जप करके तप करके जिस दिन जीवन शक्ति सब दिष्टान चक्र नूं विन के उपर उठती है, मौत दा भय खत्म। हाँ, मेरी गल। मौत दा डर दे के इस तरह दे बंदे नूं गिराया नहीं जा सकता, भ्रष्ट नहीं कीता जा सकता, गिराया नहीं जा सकता। जप जा रही है, तप जा रही है, सहजे सहजे साधक दी सुरत ध्यान दे आसरे ते जीवन शक्ति उपर उठदी है, तां फिर तीसरा चक्र है मणिपुर। मणिपुर तीसरा सबज विचारां दी दुनिया, स्टान तो अगे फुरनिया दी दुनिया, मणिपुर सोच दी दुनिया, सोच बस वसे ख्यालात। इत्थे तक जैसे शक्ति पहुंचदी है और इस चक्कर नूं विन लिए, फुरने मिट गए, विचार शांत हो गए, भटकना मिट गई, टिकाओ नसीब हो गया, एकाग्रता नसीब हो गई। अगे दी दुनिया जज्बियां दी दुनिया, वलवले दी दुनिया, भावना दी दुनिया, इसे नूं अक्सर धार्मिक विचारक ऐसा कहिंदे ने कि एक अकल तो पार दी दुनिया है, एक अकल तो थल्ले दी दुनिया है, एक अकल दी दुनिया है। जो अकल तो थल्ले दी दुनिया है, ये पशुआं दा जगत है। अकल है ही कोई नहीं, मन है ही कोई नहीं, सोचना है ही कोई नहीं। इस वास्ते हजारां साल तो अणगिणत सदियां तो पशुआं दी जिंदगी देखी दिए, कोई विकास नहीं होया, कोई उन्नति नहीं हुई। कारण विकास तब्दीली, मन ही कोई नहीं, विचार ही कोई नहीं, सोच ही नहीं सकते, बुद्धि कोई नहीं। तो बुद्धि मंडल तो थल्ले जीवना, बिल्कुल थल्ले जीवना, ये पशुआं दा जगत है। बुद्धि दे तल ते जीवना ये मनुखी जगत है। इत्थे सभ्यता विकसित होंदी है, समाज दे नियम जन्म लैंदे ने, राजनीति दे नियम पैदा होंदे ने, जीवन दे ढंग रंग सब कुछ इत्थे ही आके जन्म लैंदा है। और एक ऐसी दुनिया है जो बुद्धि मंडल तो पार दी दुनिया है, जो अकल तो पार दी दुनिया है। उत्थे अकल भी नहीं पहुंच सकती, उत्थे बुद्धि दी भी कोई पहुंच नहीं। वो वलवलियां दी दुनिया, जज्बियां दी दुनिया, भावनियां दी दुनिया। इसे नूं 20वीं सदी दे मशहूर ओ मारूफ शायर डॉक्टर मोहम्मद इकबाल ने एक तारकिक नूं, एक विचारक नूं इस ढंग नाल समझाया। तेरे सीने में दम है, दिल नहीं है, तेरा दम गर्म है, महफिल नहीं है, निकल जा अकल से आगे के ये नूर, चिरागे राह है, मंजिल नहीं है। अकल दी दुनिया तो अगे लंघ जा, ये ते रस्ते दा दीप है, तो मंजिल नू छोड़ दी कोशिश कर, ये ते राह दा दीपक है, दीपक दी परिक्रमा ना कर। जो दीपक दी परिक्रमा कर रहे ने ये मनुख ने, ते जिन्हां दी जिंदगी च दीपक ही नहीं जलिया, भाव जो बुद्धि तक भी नहीं पहुंचे, पशु ने। और जो बुद्धि मंडल तो अगे निकल गए, देवते ने, फरिश्ते ने,
कहिंदे ने बुद्धि दी दुनिया तो अगे लंघ गए, ये रब दा रूप हो गए, ईश्वर दा रूप हो गए। इस वास्ते असी अक्सर देखते हाँ जो बुद्धि मंडल तो थले है उन्होंने असी कह दें पागल ने, पशु समान जानवर ने, और जिहड़ा बुद्धि मंडल तो अगे चला गया ओदा भी आम संसार नाल तालमेल नहीं बैठता तो भुलेखे करके ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਪਾਗਲ ਕਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਪਾਗਲ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਬੁੱਧੀ ਮੰਡਲ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਜੋ ਚਲਾ ਗਿਆ ਔਰ ਬੁੱਧੀ ਮੰਡਲ ਤੋਂ ਜੋ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਗਿਆ, ਪਰੇ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਨੁੱਖ ਸਮਾਜ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਜੋੜਨ ਵਿੱਚ ਅਸਮਰਥ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਥੱਲੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਇਤਨੀ ਨੀਵੀਂ ਕਿ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਥੱਲੋਂ ਲੰਘਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਇਤਨੀ ਉੱਚੀ ਕਿ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਪਰੋਂ ਲੰਘਦੀ ਹੈ। तो तीसरा चक्र है मणिपुर। मणिपुर जैसे जीवन शक्ति जप कर दिया तप कर दिया इस चक्र नूं विन के अगे लंघदी है, विचारां दी दुनिया शांत हो जाती है, फुरनियां दी दुनिया शांत हो जाती है, विचारां दा बोझ विचारां दा तनाव आखिर खत्म होता है। बहुता बंदा विचारे दार्शनिक फिलोसफर आखिर जहनी तौर पर बोझल तो होगा, लाजमी होगा, और जब ज्यादा सोचेगा तो जीवन कोई सार्थक प्रतीत नहीं होगा, ज्यादा सोचेगा तो संसार की अहमियत खत्म होगी, ज्यादा सोचेगा उन्हें यह भी महसूस होगा कि जगत विच ऐसा कुछ भी नहीं जो मैनू तृप्त कर सके, तो बेजार हो जाएगा, बेचैन हो जाएगा। बेचैनी बेजारी इस सियाने मनुख की पहचान है। पशु कदी बेजार नहीं होंदे, पशु कदी बेचैन नहीं होंदे, क्यों? सोचते ही नहीं, बस खाना पीना सो जाना और बच्चे पैदा करने, वक्ती तौर पर उन्हां दी पालना कर लेनी, बस यही पशु की जिंदगी है। पशु कदी बोर नहीं आता, पशु कदी बेचैन नहीं आता, पशु कदी दुखी नहीं आता, और इस वास्ते पशु कदी पागल भी नहीं होंदे। हाँ उही पशु पागल होंदे ने जिन्हां नूं मजबूरन मनुख की संगत विच रहना पै जांदा है, वरना पशु कदी पागल नहीं होंदे, क्यों? कि बेचैन ही नहीं होंदे। बेचैन होण वास्ते बेजार होण वास्ते सोचना ते चाहीदा। तो जगत दे जितने सियाणे मनुख होए ने सब तो ज्यादा बेचैन मनुख ने, सब तो ज्यादा परेशान मनुख ने। गालिब दा ते कहना है परेशानियां सारे जहां की समेट कर जब कुछ ना बना तो मेरा दिल बना दिया। एक होर आलम दा कहना है कुदरत किया हर एक को अकसाम अजल से, जो शख्स के जिस चीज के काबिल नजर आया, बुलबुल को दिया नाला तो परवाने को जलना, गम हम को दिया सबसे जो मुश्किल नजर आया। सियाणा बंदा बेचैन हो जाएगा, सोचण वाला बेजार हो जाएगा। बेजारी बेचैनी इस गल का प्रतीत है कि बंदा बहुत सोच रहा है, बहुत सोच रहा है। छुटकारा किस तरह होवे? या तो बुद्धि मंडल तो बंदा थले गिरे, या फिर बुद्धि मंडल तो उच्चा उठे। थले गिरना जरा सौखा है, इस वास्ते जगत के तमाम सियाने मनुख शराब के रसिया बन जाते हैं, चाहे कवि ने, साहित्यकार ने, कलम के धनी ने, दिमाग के धनी ने, ज्यादा सोचने वाले ने, अक्सर शराब की परिक्रमा करते हैं और बुद्धि मंडल तो थले गिर जाते हैं। उसका एको एक कारण बहुता सोचते हैं बहुती बेचैनी, बहुता सोचते हैं बहुता ही गम, बहुता सोचते हैं बहुती बेजारी, क्योंकि प्रतीत हो जाता जगत से कुछ भी नहीं, जीवन से कुछ भी नहीं। तो एको एक आसरा रह जाता बुद्धि तो थले गिरन का, शराब। पर एक होर भी सहारा है, गुरबाणी कहती है अकल तो उच्चे उठ जाओ, इस सोच बेजारी बेचैनी दी दुनिया तो उच्चे उठ जाओ। पर ओ मदरा बाजार विच बिकदी नहीं, ओ मदरा खुद बनानी पैंदी है। उसनों गुरु नानक देव जी महाराज इंज कहिंदे ने जन्म साखी दी पंक्ति विच, नाम खुमारी नानका चढ़ी रहे, दिन रात जप करदियां तप करदियां। जद जीवन शक्ति मणिपुर चक्कर नूं विन के अगे लंघदी है तां विचारां दी दुनिया खत्म, फुरनियां दी दुनिया खत्म, सोचण दी दुनिया खत्म। बुद्धि जिथे तक सोच सकदी सी उस सीमा नूं छू लिया गया, ते हुण सीमा तो पार जाण दी तैयारी है।
बुद्धी मंडल तो अगे जान दी तैयारी है। इस वास्ते अक्सर धार्मिक सियाने कहंदे ने कि मनुख दी सोचनी जिथे खत्म आउंदी है रब दी गल उत्थों शुरू हुंदी है। संसार दी सोचनी जिथे खत्म आउंदी है परमात्मा दी गल उत्थों शुरू आउंदी है। इस वास्ते परमात्मा नूं कदी बुद्धि मंडल विच बंद नहीं किया जा सकता, अपने सोच मंडल विच बंद नहीं किया जा सकता। कुंडलनी सुरझी सत संगत परमानंद गुरु मुख मचा। जीवन शक्ति जो कुंडल मार के नाभी तो थल्ले सुती पई है और जिसका ध्यान जिसका मूँह थल्ले दी तरफ है उसनों ऊपर कैसे उठाया जाए। ते आग्या चक्र नूं विन के परम आनंद दी दुनिया दे च इह शक्ति किस तरह पहुँचे, इह साधना गुरबाणी दे च जो दसी गई है उसकी मूल पंक्ति यह है, कुंडलनी सुरजी सतसंगत परमानंद गुरु मुख मचा। गुरबाणी का जप करदिया गुरु की संगत करदिया साध संगत बैठदिया कुंडलनी जाग पई सुरज गई, सुती हुई कुंडलनी जाग पई जो कुंडल मार के जीवन शक्ति बैठी सी। मूलाधार नूं विन के अगे गई वाशना दा जगत खत्म, सब दिष्टान नूं विन के अगे गई मौत दा भय खत्म, और मणिपुर नूं विन के ज्यों अगे गई ता मानसिक मंडल भी खत्म, मनुष्य दा मनुष्य होना भी खत्म। हुण उसने पैर उत्थे रख दिते ने जिथे मनुख देवता होना शुरू हो, हुण देवते दा जन्म होना शुरू हो, चौथा कुंडल आ गया, फरिश्ता गर्भ दे च आ गया, एदा जन्म होवेगा। क्यों? कि मणिपुर तो अगे चला गया, सोच मंडल तो भी अगे चला गया, विचार शक्ति तो भी अगे चला गया। अगला चौथा जो चक्र है इनू अनाहत चक्र कह, अनाहत जप करदिया तप करदिया जीवन शक्ति जद इस अनाहत चक्र नूं विन के अगे लंघदी है तां साज दुनिया अनेकां वाजे इस मनुख दे अंदर वज पैंदे ने, आनंद मंगल दुनिया दी झंकार चारों पासे गूंजन लग पैंदी है, परमात्मा दा नाद चारों पासे सुनाई देंदा है। हुण ओ हर पासे हर थां हर वक्त सुन रहा है, परमात्मा नूं ही सुन रहा है। जो बोलत हैं मृग मीन पंखेरू सो बिन हर जापत है नहीं होर, हुण बदलां दी गर्जन परमात्मा दा ही नाद है, हुण लहरां दे टकराव तो शोर परमात्मा दे ही बोल ने, हुण पंछियां दी चहचहाट ईश्वर दा ही गीत, हुण मनुखी दुनिया दी आवाज बहुत प्रभु दे ही बोल। प्यारा कुंडल है चौथा कुंडल, जे दो खत्म होएगा आहत शब्द तो अनाहत दी दुनिया आरंभ हो गई, अंदर तरह तरह दे वाजे वज पै जिस दा जिक्र मेरे पातशाह इंज करदे ने, वाजे नाद अनेक असंखा केते वावण हारे। देखण दे च ऐसा आया है कि साज आवाज गीत दे जन्म दाते महापुरश होए ने, ईश्वरी लोग होए ने जिन्हां दा संबंध परमात्मा नाल जुड़े है। देखदे आ डमरू शिवजी दे हथ दे च है, इक तारा नारद ते मीरां दे कोल है, ईरान दे सूफी फकीरां दे हथ दे च रबाब दिखाई देंदा है, हिंदुस्तान दे भगतां दे कोल खड़तालां ते ढोलक दिखाई देंदे ने, और इन्हां दे ओ जन्मदाते ने। चौथा कुंडल पार कर गए ने, सुरस्ती दी गोद विच दिखाई दे रही है। सरंदे दे जन्मदाता गुरु अर्जन देव जी महाराज ने, साजां दे जन्मदाते संत लोग ने, क्योंकि अनाहद नाद दे भी जन्मदाते ओही ने, रब्बी संगीत सब तो पहले उन्होंने सुनिया। इस वास्ते धार्मिक दुनिया के लोगों ने नारा लाया कि अनाहद नाद संगीत जितना ईश्वर दे नेड़े है इतना होर कुछ भी नेड़े नहीं। गुरु नानक दा ते मार्ग ही गीत संगीत दा। गुरु नानक ने कोई वर्त नहीं रखे, प्राणायाम नहीं कीते,
गुरु नानक ने कोई पुट्ठा लटक के तप नहीं कीता, कोई गुफा दे च नहीं बैठे, भोरियां च नहीं बैठे, गुरु नानक ने सिर्फ गावया। रबाब दी धुन ते ईश्वरी गीता नू जन्म दिता है, सिर्फ गाया है, पर इतनी एकाग्रता दे नाल गाया है, इतना टिक के गाया है कि गुरु नानक दा गावना ही जप बन गया, गुरु नानक दा गावना ही तप बन गया, गुरु नानक दा गावना ही जोग बन गया, गुरु नानक दा गावना ही समाधि बन गया। जोग बनिया तेरा कीर्तन गाई। दुनिया दा ए वाहिद रहबरी पुरश है जिसने गा गा के लोगां नू बदलिया। सज्जन ठग है उत्थे भी सतगुरु यही कहिंदे ने, मरदानिया रबाब छेड़ रब्बी कलाम आई है। उज्जल केहा चिलकणा कोठणम कालड़ी मस, ए तोतियां झूठ ना उतरे जिसो धोवां दिस। गाउण लग पे गाउंदियां ही धुन सुन के सज्जन दा हिरदा पसीजे। सतगुरु ने गहरी चोट की थी, ऐ सज्जन तू ठग बन के ठगी कर, सज्जन बन के ठगी ना कर। अल्लाह दी कसम है बड़ी प्यारी, जब तू ठग बन के ठगी करेगा तो फिर बहुते बंदे मार नहीं खाणगे, पर जब तू सज्जन बन के ठगी करदा है तो बहुते तेरी इस ठगी दी लपेट दे च आ जाए, बहुते दुखी होंगे, बहुते बेजार होंगे। ठगी कर ठग बन के, सज्जन बन के नहीं, बचन चोट कर गए। ये ठग वाकई साधु बन गया। चाहे चोर गुरु नानक नू मिले, ठग मिले, दैत मिले, शैतान मिले, या जोगी जंगम मिले, सन्यासी मिले, तपीश्वर मिले, जपीश्वर मिले, गुरु नानक गा के ही सारियां दे हिरदे शुद्ध करते रहे और गा गा के ही लोगां दी सुरत नू प्रभु नाल जोड़ते रहे। जगत दा ए वाहिद रहबरी पुरश है जो हर थां ते गाउंदा है, हर वक्त गाउंदा है, हर वेले गाउंदा है। इतना गीत संगीत गुरु नानक दे अंदरों जन्म लैंदा है। पुछिए आप नू कीर्तन सिखाण वाले कौन सन? कोई नहीं। किस कोल राग दी धुन आपने सिखी है? कविता किस कोल सिखी है? किसे कोल नहीं, परिपूर्ण परमात्मा नाल जैसे सुरत जुड़ी है। और ध्यान जीवन शक्ति अनाहद चक्र नू विन के जैसे अग्गे लंघी है, संगीत दी दुनिया आरंभ हो गई। संगीत सीखना की जीवन संगीत हो गया। अल्लाह अकबर। हुण गीत सीखना की है, जिंदगी ही गीत बन गई। हुण कविता की सीखनी है, हुण हर बोल कविता है, हुण हर बोल राग है, हुण वेखना हुण बोलना सब राग है, सब संगीत है, सब गीत है। गीत संगीत की आउंदा है? किसे परम को पुरख कोल बैठ के ही पता चलता है कि वाकई गीत ते संगीत की है। असली गीत संगीत दी दुनिया च रहिंदे ने परम पुरख है, बाकी ते दुनिया नकल कर दी है। जैसे असली राजे होंदे ने संत जन, राजे दा मतलब है रजे आया त्रिपत, असली राजे ते संत जन ने। तखत उत्ते बैठण वाले राजे नहीं, क्योंकि तखत उत्ते बैठण वाले कई दफा तख्ते ते भी लटकाए जांदे ने। पूर्ण सुकून तखत ते बैठ के भी नसीब नहीं आउंदा। इस वास्ते एक आलम दा ते कहना है, एक खेल है औरंग सुलेमां मेरे नजदीक, एक बात है अज्जाज मसीहा मेरे आगे। मैं उस दुनिया दे च पहुंचिया जिथे तख्त सुलेमानी भी एक खेल है, एक तमाशा, पिछे रह कुछ भी नहीं, वो पिछे रह गया। तो अनाहद चक्र नू विन के जैसे जीवन शक्ति उपर उठदी है, वाजियां गाजियां दी दुनिया आरंभ हुई, गीत संगीत दी दुनिया आरंभ हुई। ऐसे गीत संगीत जो कदी बंद नहीं होंदे, नवे तो नवे गीत दा जन्म, नवे तो नवे राग दी धुन दा जन्म। सतपुरश हमेशा मस्ती च रहिंदा है, हमेशा आनंद विच रहिंदा है। क्यों? कि उस महफिल विच बैठा है जिथे दिन रात राग रंग है। जिथे राग होवे उत्थे ही रंग है। राग दा मतलब खेड़ा, खुशी। जिथे खुशी नहीं उत्थे रंग कादा। अक्सर हिंदुस्तान विच जद घर विच कोई खुशी है, शगन है, तो केसर छिड़क देने, रंग छिड़क देने, गुलाल छिड़क देने। रंग छिड़कना खुशी नू प्रगट करना है,
पर एक ऐसी दुनिया है जद अनाहद नाद नूं विन के सुरत शक्ति उपर उठदी है तां अंदरों ऐसी एक खुशी दा जन्म आउंदा है, ऐसे एक रंग दा जन्म आउंदा है कि जगत दे तमाम रंग फिक्के पै जांदे ने, जगत दियां तमाम खुशियां फिक्कियां पै जांदियां ने। गुरु नानक देव जी महाराज कहिंदे ने, घर मंदर खुशी नाम की नदर तेरी परवार, हे परिपूर्ण परमात्मा जे तेरे नाम की खुशी है वह परिवार दे च नहीं मिल सकती, संसार दे च नहीं मिल सकती, जगल दे किसे माहौल दे च इस खुशी नू लभना बहुत औखा है। हे प्रभु जो तेरे नाम दे च ए खुशी नसीब हुई है, आनंद नसीब होया। अनाहद नाद इसे नू ही परम पुरख गा गा के प्रगट करदे ने ताकि जगत तक थोड़ी बहुत अनाहद नाद की सूं पहुँचाई जा सके। उंज ते इस नाद नू प्रगट करना बहुत औखा है, बहुत औखा है, और यह नाद घट घट दे च वज रहा है, लेकिन फिर भी परम पुरखा ने कोशिश की थी, कुछ महक पहुँचे, कुछ भनक संसारियों तक पहुँचे ताकि वह भी इस गगन मंडल नू छू सकन, वह भी इस परम आनंद नू माण सकन। साधक की साधना जारी है, जप जारी है, तप जारी है, सहजे सहजे सुरत पहुंच गई विशुद्ध चक्र तक। ये चक्र कंठ दे च है, कंठ कंठ, और जैसे इस चक्र नू विन के शक्ति उपर उठती है, मनुख दी रसना, साधक दी रसना सच नू प्रगट करन दे समर्थ हो जाती है। इत्थे ही आके कहिंदे ने कि परमात्मा हुण रसना ते बैठा है, ईश्वर हुण रसना ते बैठा है, प्रभ जी बसे साध की रसना, कबीर मेरी सिमरनी रसना ऊपर ना। कबीर कहिंदे ने यही मेरा जाप है, यही मेरी जपमाला है, परमात्मा दा नाम मेरी जबान ते बैठ गया। सतगुरु कहिंदे ने परमात्मा दे दर्शन करने ने परमात्मा वेखना है, परमात्मा ते साधक दी रचना ते बैठे ने। किहड़े साधक दी जिहदी जीवन शक्ति विशुद्ध चक्र नूं विन के उपर उठ गए, विशुद्ध चक्र नूं विन के जिहदी जीवन शक्ति अगे जा चुकी है, उहदी रचना ते अकाल पुरख बैठा है, उहदी रचना ते परमात्मा बैठा है। पहचान किस तरह होवेगी, साधक नूं ही किस तरह पहचान होवेगी कि वाकई परमात्मा मेरी रसना ते बैठ गया है। दरअसल हुण रसना नूं रस आवेगा, जैसे वह परमात्मा दा नाम लवेगा रस नाल भिज जाएगा, रस नाल डुब जाएगा। आम बंदे भी राम राम कहिंदे ने बड़ी बेसवादी नाल, आम बंदे भी अल्लाह अल्लाह दी धुन उलापदे ने मत्थे ते वट पा के, आम जगत भी वाहिगुरु वाहिगुरु दा चिंतन करदा है, अलाप करदा है, लेकिन वाहिगुरु नाल कोई संबंध नहीं, वाहिगुरु रसना ते नहीं। परमात्मा जैसे रसना ते आके बैठदा है, रसना रस नाल भर जांदी है, रसना सच नूं प्रगट करन दे समर्थ हो जांदी है, रसना दे चों झूठ दी मैल सारी निकल जांदी है। नाम जपत गोविंद का सूची भई रसना, और किसी तरीके नाल भी जबान नूं सुचा नहीं किया जा सकता। जिस दिन गोविंद दा नाम जबान दे ते आण के वसदा है, रसना सुची हो जाती है, रसना पवित्र हो जाती है। इस तरह की रसना जब परमात्मा का नाम लवेगी रस नाल भर जाएगी, दूसरी इस तरह की रसना चो निकले हुए वाक मिथ्या नहीं जाते, वो मिथ्या बोल नहीं आते। मिथ्या बोल दो सुखी मेरे सतगुरु का फरमान कि अंड बिनासी जेर बिनासी एक साध बचन अटला, साधु दा बचन अटल है। जमीन नास हो सकती है, आसमान नास हो सकता है, सत्यानाश, चारे खानियां दा अंत हो सकता है, जर्रे जर्रे दा अंत हो सकता है, खत्म हो सकते ने, साधु दा बचन अमिट है, अमर है, अमर बाकी रहना है, व्यापक है, और वो ऐसा बचन जिहदे च परम शक्ति है। एक साधक ने गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज ते प्रश्न कीता, पातशाह कुछ लोग बाणी पढ़ते ने या उसकी व्याख्या करते ने हिरदे तक नहीं पहुंचती, बिल्कुल, पर कुछ लोग जब बोलते ने विचारते ने उन्होंने बोल हिरदे तक पहुंचते ने। बाणी ओ ही है, विचार ओ ही है, पर किसी के बोल हिरदे तक पहुंचते ने,
किसे दे नहीं पहुंचदे। इहदा कारण संक्षेप विच प्रत्यक्ष प्रमाण दे राहीं गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज ने समझाने की कोशिश की थी। दो मनुख लियांदे गए, दोवां नूं धनुष बाण दे दिते गए, सामने एक निशाना रख दिता गया। एक कमजोर सी, लागर सी, बीमार सी, हड्डियां दा ढांचा सी, कुबड़ा सी, नाले निशानची भी नहीं सी। दूसरा तंदुरुस्त सी, पहलवान सी, शक्तिशाली सी, नाले निशानची भी सी। पहले ने सतगुरु नूं, पहले मनुख नूं जो कमजोर ते लागर है, गुरुदेव कहिंदे ने निशाना मार, तीर चला। जैसे वो धनुष बाण चलांदा है, बाण रस्ते च गिर गया। तीर निशाने ते वजना ते की निशाने तक पहुंचिया भी कोई नहीं, रस्ते च गिर गया। फिर सतगुरु ने दूसरे नूं आग्या कीती, तू तीर चला। उन्हें खिंच के जैसे तीर मारिया, तीर निशाने ते लगे, अपनी मंजिल ते अपड़े। सतगुरु कहन लगे, थोड़े सवाल दा ए जवाब है। सतगुरु समझ नहीं आई तो महाराज कहन लगे, ये पहले बंदे दा तीर विचकार क्यों गिर गया? महाराज निशानची नहीं, नाले कमजोर है, ये चिल्ला ही नहीं चढ़ा सकता, इहदे कोल शक्ति नहीं, इहदे कोल बल नहीं। दूसरे का तीर निशाने तक क्यों पहुंचे है? महाराज शक्तिशाली है, निशानची है, अंदाज जानता है, इस वास्ते इसका तीर निशाने ते पहुंचे है। सतगुरु कहन लगे, जिन्हां दी रसना ते परमात्मा नहीं, उन्हां दे बचना च कोई सत्या नहीं। ओ बचन ते कन्ना तक भी नहीं पहुंचते, हिरदे तक किस तरह पहुंचणगे? सरवन भी सुनन विच असमर्थ रह जांदे ने, वह बचन रस्ते च गिर जांदे, हिरदे तक पहुंचते ही नहीं। तो जब हिरदे तक पहुंच ही नहीं, तो हिरदे नूं परिवर्तन करन ते किस तरह करन, हिरदे नूं चोट करन ते किस तरह करन, वह बचन रस्ते च गिर जांदे ने। सोने दे पानी नाल लिख लो गल। कुछ बचना दे पिछे कमाई की शक्ति है, जप तप की शक्ति है, साधना की शक्ति है, और वह बचन सिद्धे निशाने तक पहुंचते हैं, हिरदे तक पहुंचते हैं, और उत्थे मनुख नूं बचन बयान करन दा ढंग भी आ जांदा है, कित्थे की बोलना है, वक्त विचारे सुबंधा होए, उन्हों मौका महल दी पहचान भी होंदी है, समय दी पहचान भी होंदी है। जैसे व्याह शादी दे घर विच सोग दियां गल्लां फबदियां नहीं, और इसे तरीके नाल मर्ग वाले घर विच व्याह शादी दे सोले चंगे नहीं लगते। मौका महल दे मुताबक गल करनी, यही बंदे दा फर्ज है, और ये फर्ज सनासी उदों पैदा होती है जब जीवन शक्ति विशुद्ध चक्र नूं विन के अगे लंघदी है। मौका महल दी पहचान बंदे नूं, बचन कित्थे कहना है, कितना कहना है, और किसनूं कहना है, इस तरह दा बोध बंदे कोल पूर्ण तौर ते हुंदा है। विशुद्ध चक्र नूं विन के जैसे जीवन शक्ति अगे लंघदी है, इस तरह के मनुख की रसना ते परमात्मा आप होंदा है। सच नूं प्रगट करन विच उहदी रसना समर्थ होंदी है, और इस तरह के मनुखां बारे गुरबाणी कहिंदी है, प्रभ जी बसे साध की रसना। लेकिन अजे परम निधि की प्राप्ति नहीं हुई, परम निधि पंजवां कुंडल आ, अजे परम आनंद की प्राप्ति नहीं हुई। अद्धी तो ज्यादा वाट तय हो गई, मूलाधार चक्र थले रह गया, सवदिष्टान चक्र थले रह गया, मणिपुर चक्र थले रह गया, अनाहत चक्र तो दूर चले आए। हुण विशुद्ध चक्र नूं विन के जैसे जीवन शक्ति उपर उठी ते पहुंची आ गया चक्र तक, और जैसे चक्र विनिया गया उत्थे हुण मनुख ते परमात्मा विच कोई भेद नहीं रह गया। हुण सच खंड वसे निरंकार, सच दे च मनुख है और मनुख दे च सच है। इस अवस्था दे अपड़े हुए मनुख दी तस्वीर कशी गुरबाणी ने इंज कीती है, गुर कृपा जह नरको कीनी ते ए जुगत पछानी, नानक लीन भयो गोबिंद सों ज्यों पानी संग पानी। हुण बूंद
सागर तक पहुंच गई। नामे नारायण नहीं भेद, राम कबीरे भेद ना भाई। अब तो जाए चढ़े सिंहासन, मिले हैं सारंग पानी। राम कबीरा एक भय हैं, कोए न सके पछानी। हुण कबीर राम तक पहुंच गए ने, ते भगत कबीर जद इस अवस्था ते पहुंचे, आग्या चक्र नु विन के अगे लंघे। कहिंदे हुण रब दी तलाश नहीं, हुण रब मेरी तलाश दे च, हुण परमात्मा मेरी तलाश दे च। बड़ा सुंदर बचन है उन्हां दा, कबीर मन निर्मल भया, जैसे गंगा नीर, पाछे लागो हर फिरे, कहत कबीर कबीर। हुण ते कबीर दी तलाश है जगत नूं, परमात्मा नूं। मैनू परमात्मा दी तलाश ही नहीं, हुण ते बूंद ही सागर हो गई। इस अवस्था दा जिक्र गुरु नानक देव जी महाराज इंज करदे ने, सागर में बूंद, बूंद में सागर, अकथ कथा गुरबचनी आदर। इस अवस्था नूं बयान करना सतगुरु कहिंदे ने अकथ कथा है, कथन तो परे है। आग्या चक्र नूं विन के जैसे जीवन शक्ति उपर उठदी है, परम धाम की प्राप्ति हो गई, सहभंग की प्राप्ति हो गई, ईश्वर की प्राप्ति हो गई, सचखंड की प्राप्ति हो गई। हुण मर के की सचखंड जाना, हुण जीवदियां जी सचखंड की झलक वेख लई। कहत कबीर जो हर ध्यावे, जीवत बंधन तोरे। इस अवस्था तक है करीबन करीबन करोड़ां विच कोई एक कद मनुख पहुंचता है। जन नानक कोटन में किन्हों, नारायण जह चीत। अक्सर साधक मूलाधार तक ही रह जाते, करोड़ां चो कुछ ऐसे ने थोड़ा जिहा होर अगां वधदे ने, कुछ ऐसे ने अध विचकार विच ही रुक जाते ने, और उन्हां दे पिछे मुड़न की संभावना भी बनी रहती है। क्योंकि संसार की अपनी खिच है और निरंकार की अपनी खिच है। संसार की कशिश का दायरा अपना है, निरंकार की कशिश का दायरा अपना है। इस वास्ते असी कई दफा देखते हैं कि कोई बंदा बड़ी बुलंदियों तो गिरे है, तो जब बड़ी बुलंदियों तो गिरदा है, चोट भी बड़ी ज्यादा आती है, रेजा रेजा हो जाता बंदा, फीता फीता हो जाता है। ये तो बहुत शिखर है, बुलंदी है। सूरी ऊपर खेरना, ये ते गिरे तो ठाहरना है, ये ते घाटी ते चढ़ना है, ये ते पहाड़ां दी शिखर नूं छूना है। पर जे गिरे तो चोटां भी अनंत ने, फिर खराशां भी अनंत ने। और इतनी गल स्पष्ट है कि जोड़ा जितनी ज्यादा बुलंदी तो गिरेगा, उतनी ही चोटां खावेगा, उतना ही जो है जख्मी होवेगा। इस अवस्था विच पहुंच के आग्या चक्र तो अगे लंघ के गिरण दी संभावना खत्म हो गई, स्पेस यात्रा सफल हो गई, फोर्स जीवन सफल हो गया, संसार दी सतगुरु दी बाणी दा फरमान, सफल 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 भई यात्रा, आवण जाण रहे मिले सादा। हुण आवणे जावणे मुक गए, क्योंकि बार बार दा जन्म होंदा है वासना करके, तो वासना ही खत्म। हुण ते प्रार्थना दा जगत, हुण ते ईश्वरी जगत, हुण निरंकार दी दुनिया, हुण ते परमात्मा दी दुनिया। जप आरंभ कीता सी तो जीवन शक्ति मूलाधार तो थल्ले सी, वासना दा जगत सी। अगर ऐसा बंदा जप भी करदा सी, प्रार्थना भी करदा सी, तो वासना वस हो के करदा सी। धन मिले, रूप मिले, रंग मिले, पदार्थ मिले, उहदी बंदगी दे च भी वासना सी, उहदे जप तप दे च भी वासना सी। लेकिन सहजे सहजे जप तप ने मूलाधार तो उपर कीता, वासना दा जगत खत्म होया, और सहजे सहजे साधक साधना करदिया करदिया आग्या चक्र तक पहुंचया, और इसनों विन के अगे लंघया, निरंकार दी दुनिया आरंभ होई। दोस्तों सब तो पहले तो मैं सल्यूट करना ज्ञानी संत सिंह मस्कीन जी नूं, कि उन्होंने इतने अच्छे तरीके दे नाल बयान किया कि कुंडलनी की चीज़ हुंदी है। मैं बहुत ही अच्छे तरीके नाल समझा कुंडलनी की हुंदी, क्योंकि साढ़े धर्म इस्लाम दे विच कुंडलनी दा कोई जिक्र नहीं हैगा। हुण आपां गल करिए ते कुंडलनी दे बारे इन्हां ने दस्या, पहला कुंडल है मूलाधार, ते मूलाधार नूं जदों को इंसान पार कर लैंदा, इस कुंडल नूं जदों टप जांदा, ते ओह उहदे अंदरों काम क्रोध वाशना निकल जांदी है। दूसरा कुंडल है सवस्टान, गालबन इस तरह ही कहा सी सवस्टान, उस कुंडल नूं पार कर लो ते बंदे दा रब की तरफ राह जिहड़ा है वह हमवार हो जाता, रब की तरफ उहदा राह आसान हो जाता।
तीसरा कुंडल ज्ञानी संत सिंह मस्कीन जी ने यह बयान किया मणिपुर उस कुंडल नूं जदों पार करदा बंदा तो इहदा मतलब है कि वह कुंडल जदों पार होया उनके अंदरों वसवसे उनके अंदरों ख्यालात उनके अंदरों फुरने जिहड़े शैतान बंदे दे दिल हिरदे दे अंदर पाँदा उन्हां चों निकल जाता। चौथा कुंडल इनहात उन्हूं जदों बंदा पार कर लैंदा तो बंदा फरिश्तियां जैसा हो जाता गालबन इस तरह करके फरिश्तियां तरह पाक वो बन जाता। तो दोस्तों उस तो बाद अगला कुंडल इन्होंने दसिया अगला कुंडल आग्या आग्या जदों पार कर लैंदा तो उनकी मंजिल उन्हूं मिल जाती है निरंकार प्रभु वाहेगुरु अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हूं मिल जाता। मैं ज्ञानी संत सिंह मस्कीन जी नूं सल्यूट करना उन्हां दा मैं एहतराम करना मैं उन्हां दी इज्जत करना कि उन्होंने ये चीज़ इतनी अच्छे तरीके नाल समझाई। जदों ये मैं कथा सुनदा पिया सी दोस्तों तो मैनूं इंज लगा कि आपां ते दूसरे कुंडल दे विच या तीसरे कुंडल तक या पहले कुंडल तक ही फसे फिरने आ। ते ज्ञानी संत सिंह मस्कीन जी ने कहा कि 100 दे विचों बल्कि करोड़ दे विचों करोड़ां दे विचों एक जिहड़ा आ गया कुंडल नूं पार कर लैंदा। फिर इन्होंने ज्ञानी संत सिंह मस्कीन जी ने एक होर बड़ी प्यारी गल की उदों भी मेरे सेन च एक सवाल आया उनका जवाब तुसीं दिया कि इंसान जितनी ज़्यादा हाइट ते हुंदा ते उदों जदों गिरदा ते उहनूं चोट भी ज़्यादा आउंदी है। कुंडली दे अगर आपां सामने रख के गल करिए तो इंसान जो आग्या नूं पार करन दी कोशिश कर रहा पंजवें कुंडल नूं पार करन दी कोशिश कर रहा तो अगर उत्थों डिगदा तो दोस्तों मेरा ये दिमाग मेरा ये ज़ेहन कहिंदा मेरा माइंड ये कहिंदा कि वह डिगदा डिगदा संभल जाएगा वो अपने आप ते काबू पा लेगा वो संसार दी अट्रैक्शन दे विच आन तो पहलों पहलों डिगन तो पहलों पहलों वो अपने आप नूं काबू पा सकदा। लेकिन दोस्तों सवाल ये वे कि अगर बंदा दूसरे कुंडल चो ही डिग पवे थले दूसरे कुंडल चो ही फस के अगर थले डिग पवे या तीसरे कुंडल मणिपुर तो ही पिछा डिग पवे तो फिर उंदा उठना ज़्यादा मुश्किल हो जाता क्योंकि तुहानू पता कि संसार की अट्रैक्शन है। अगर आप साइंस के तरीके नाल देखिए जिवें जिवें आप बुलंदी ते जाने अट्रैक्शन घट रही है उन्हूं संसार घट खिच मारदा तो दूसरे या तीसरे कुंडल मणिपुर से तो उन्होंने अट्रैक्शन ज़्यादा मिलेगी तो वह ज़्यादा डिगेगा तो फिर उनका दोबारा उठ के रब दे वल उनका राह मुश्किल हुंदा जाना है। ये मेरा ज़ेहन कहिंदा तुसीं जरूर दस्या जे। मैं जदों कथा सुनी तो मैनूं लगा कि यार काम खराब है तो आपां बड़े कुंडलों च फसे हुए हैं तो ये जिहड़े कुंडल है ना दूसरा सविष्टान कुंडल मैनू तो लगता कि जिवें सविष्टान तक या मणिपुर कुंडल तक ही बहुत ज़्यादा लोग जिहड़े ने इत्थे तक ही लगे फिरदे ने ते उन्होंने इहो ही कहा उन्हें आख्या मणिपुर तो थले तो करोड़ां लोग ने ते मणिपुर तो उत्ते टावें टावें लोग ने कोई कोई गिनती च ही आ रहा। दोस्तों इस कथा दी मैनू बहुत ज़्यादा दोस्तों रिक्वेस्ट हो रही सी कुंडलनी की ये नाम जपन दे नाल कुंडलनी शक्ति जागदी है या नहीं जागदी। फिर इन्होंने आखा कि कुंडलनी शक्ति किवें आपां जगाउणी है नाम जपन नाल जप करन नाल। दोस्तों सलूट ज्ञानी संत सिंह मस्कीन जी अस्सलाम वालेकुम ज्ञानी संत सिंह मस्कीन जी नूं कि इन्होंने बहुत प्यारे तरीके नाल बयान किया मैनू कुंडलनी का मुकम्मल कॉन्सैप्ट क्लीयर हो गया। तो अगर फिर भी कोई गल रही हुई बल्कि पहली गल है तो ये कोई गल इन्होंने छड़ी नहीं तो आप इन बारे ज़्यादा एक्सप्रैस भी नहीं करते क्योंकि सारा कुछ आप ज्ञानी संत सिंह मस्कीन जी तो सीख लिया। आप कुंडल किवें पार करने ने कुंडलों के विचों किवें निकलना उदम करके मेहनत करके जितनी तगो दो आप ज़्यादा करांगे उतनी अपने कुंडल। मैं एक कुराने पाक की एक आयत मैं आ गया कि रब जिहड़ा वो तुहाडी शाह रग तो भी ज़्यादा करीब है शाह रग तो भी ज़्यादा आ शाह रग है दोस्तों इन तो भी करीब है। मैनूं अज कुंडली की कथा सुन के तां इह लगा कि कुंडली बेसिकली धुनी तो थले हुए ना तो वह उपर ही कुंडल पार करके आ रहे हैं उपर आ रहे हैं ठीक है। तो इहदा मतलब है कि आप उस निरंकार रब व अल्लाह ताला की तरफ आ रहे हैं। ये शाह वो ऐत तो कुरान पाक दी ते मैं ये नतीजा कढ़िया कि वाकई रब शाह रग तो ज़्यादा करीब है। वैसे तो मुसलमान या ईमान वाला होने के नाते बंदे नूं ये यकीन रखना चाहिए लेकिन कुंडली नूं अगर आप लैके चलीए तो इहदा मतलब है कि छेवां कुंडल अच्छा
ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ 114 ਕੁੰਡਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚੋਂ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ 7 ਕੁੰਡਲ ਪਾਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮੁਕੰਮਲ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ। ਲੇਕਿਨ ਗਿਆਨੀ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਮਸਕੀਨ ਜੀ ਨੇ ਸਿਰਫ 6 ਕੁੰਡਲਾਂ ਤੱਕ ਹੀ ਰੱਖਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੌਲੇਜ ਵਾਲੇ ਨੇ ਗਿਆਨੀ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਮਸਕੀਨ ਜੀ ਸਾਹਿਬ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਆਖਿਆ ਕਿ 6 ਕੁੰਡਲ ਨੇ, ਆ ਗਿਆ ਆਖਰੀ ਕੁੰਡਲ ਦੱਸਿਆ। ਬਾਕੀ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਕੁੰਡਲ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੋਸਤੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਮੈਂਟ ਬੋਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਆ ਜੇ, ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਜਿਹਾ ਕਮੈਂਟ ਕਰਿਆ ਜੇ। ਦੋਸਤੋ 1 ਘੰਟਾ ਆਪਾਂ ਪੂਰੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ ਹੈ ਅਤੇ 1 ਲਾਈਕ ਬਣਦਾ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਇਸ ਵੀਡੀਓ 'ਤੇ, 300 ਲਾਈਕ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਆ ਜੇ, 300 ਲਾਈਕ। ਚਾਹੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਲਾਈਕ ਕਰ ਦਿਆ ਜੇ, ਚਾਹੇ ਆਪਣੀ ਸਿਸਟਰ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਤੋਂ, ਚਾਹੇ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਦੇ, ਆਪਣੇ ਅੱਬੂ ਦੇ ਜਾਂ ਅੰਮੀ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ 1 ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਆ ਜੇ। 300 ਲਾਈਕ ਹੋਣਗੇ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਟਾਰਗੇਟ ਵੀ ਪੂਰਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਦੋਸਤੋ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਮਿਲਣੀ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ। ਅੱਲਾਹ ਨਿਗਹਿਬਾਨ।